हेलो एंड वेलकम फ्रेंड इन माय चैनल प्रणव फॉर यू नॉलेज फॉर एवरीवन। आज मैं थोड़ा सा दूसरा टॉपिक ले रहा हूँ रिपेयरिंग का, जो इन्वर्टर का है। सिर्फ 5 रुपये में आपका सॉल्यूशन हो सकता है, जो कि बहुत सारे सर्विस इंजीनियर बहुत सारे पैसे ले लेते हैं। इन्वर्टर का बहुत कम प्रॉब्लम होता है तो सिर्फ एक 5 रुपये की चीज़ का, जिसके चलते आपका इन्वर्टर में बार बार बीपिंग का साउंड आता है और पावर फ्लक्चुएट होता है। तो चलिए आज का ये सॉल्यूशन आपको दिखाता हूँ कैसे इसका ठीक किया जाता है। आइए देखते हैं कैसे माइक्रोटेक इन्वर्टर का बीपिंग सॉल्यूशन करते हैं। ये देखिए, ये माइक्रोटेक इन्वर्टर है जो 850 VA का है। माइक्रोटेक UPS 850 VA का है। और ये देखिए इसमें लिखा हुआ जैसे सॉल्यूशन। अभी क्या हो रहा है इसमें प्रॉब्लम, वो मैं अभी आपको दिखाता हूँ। अभी मैं ये मेन स्विच को ऑफ़ कर रहा हूँ, ऑफ़ कर दिया। अब जैसे ही मैं इन्वर्टर का पावर ऑन करता हूँ, ये देखिए आप सुन रहे हैं, ये देखिए ये फॉल्ट बीपिंग का साउंड आ रहा है, यानी यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम है। तो अभी मैं फिर से इसको ऑन कर दे रहा हूँ। ये देखिए, देख रहे कैसे पावर फ्लक्चुएशन हो रहा है, और ये देखिए ये बीपिंग हो रहा है और पावर फ्लक्चुएशन हो रहा है। तो इस प्रॉब्लम को आज मैं सॉल्यूशन आपको देने वाला हूँ कि कैसे इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं इसका जो पावर इनपुट है, जिसके द्वारा माइक्रोटेक इन्वर्टर में पावर जा रही है, जो इनपुट पावर हम उसको दे रहे हैं, सबसे पहले उसको हम ऑफ़ करते हैं। इसको ऑफ़ करेंगे, फिर हम क्या करते हैं, इस प्लग को निकाल देते हैं ताकि कुछ पावर करंट या इसके लगने का चांस ना रहे। दोस्तों, अगर आप इसको दिन में कर रहे हैं तो अब आपको घर में पावर ऑफ हो जाएगा जहाँ जहाँ से इन्वर्टर का कनेक्शन दिया हुआ है। लेकिन अगर रात में आप कर रहे हैं तो आपको पावर की ज़रूरत पड़ेगी। इसलिए ये जो इन्वर्टर के पीछे जहाँ से आउटपुट निकल रहा है बाहर, उस आउटपुट वाले प्लग को आपको निकालना है। आउटपुट वाले प्लग को निकाल कर जो इन्वर्टर के इनपुट वाले प्लग जहाँ से करंट दे रहे थे, बस उसमें डाल देना है और स्विच को आप ऑन कर दीजिएगा तो आपके घर में करंट आ जाएगा। और जहाँ जहाँ से इन्वर्टर का करंट दिया वो सारा ही पावर ऑन हो जाएगा। ये रात के लिए, मैं अभी एक्चुअली ये रात को कर दूँ, मुझे लाइट की ज़रूरत पड़ेगी, तो मैं ये प्रोसेस कर दिया हूँ। अब मैं आगे इसका करूँगा। तो आइए दोस्तों, अब हम देखते हैं कि इसमें प्रॉब्लम क्या हुआ है। तो सबसे पहले हम इसका वायर को चेक करते हैं। ये देखिए, ये न्यूट्रल वायर को जब हम खींच के देखते हैं, ये पूरा टाइट लगा हुआ है। फिर इसके मेन फेज़ वायर को देखते हैं, तो ये भी देखते हैं कि ये भी ठीक है, ये भी टाइट लगा हुआ है। तो प्रॉब्लम क्या है, अभी मैं दिखाता हूँ आपको यहाँ प्रॉब्लम क्या है। यहाँ पर देखिए, ये जो फेज़ का वायर है, इसके आसपास आप देखिए चारों तरफ किस तरह से कार्बन जमे हुए हैं, ये जो देख रहे हैं। और ये वायर का कंडीशन भी ठीक नहीं, से क्लिप टूट गया है और ये ऊपर ऐसे ही जस्ट लगा हुआ है। तो हमें क्या करना है, पहले इस वायर को खोलना है। इस वाले छोर को देखिए आप, कितना साफ लग रहा है, जो नेगेटिव पॉइंट है। ऐसा ही उस तरफ भी होना चाहिए, लेकिन यहाँ आप देख रहे हैं चारों तरफ गंदगी कार्बन से जमा हुआ है और बैटरी का एसिड है। ये क्या कर रहा है, उसके पावर को फ्लक्चुएट कर रहा है, पावर को आने नहीं दे रहा है बैटरी से इन्वर्टर में। और इन्वर्टर, ये देखिए चारों तरफ किस तरह से कार्बन जमे हुए और गंदगी फैली हुई है, जो हाइड्रोजन सल्फाइड का गंदगी है वो है। और इधर न्यूट्रल पॉइंट में ये सही है। तो आइए देखते हैं, अब इसको हम लोग क्लीन करते हैं। इस पोर्शन को हम लोग क्लीन करेंगे, तब ये हमारा सही से काम करेगा। क्लीन करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, एक एमरी पेपर लेते हैं, कोई भी साइज के लिए। मेरे पास 220 का एमरी पेपर एक है, जिससे हम उसको क्लीन करेंगे। इस तरह से रब करेंगे ताकि उसमें जमा हुआ कुछ भी, कोई भी कार्बन ना रहे उसमें। दोनों ही तरफ से रब करेंगे अच्छी तरह से, ताकि कोई भी कार्बन परसेंटेज या कुछ भी उस तरह से ना रहे। इस बोल्ट को भी हम लोग रब करेंगे ताकि इसमें भी जो जमा हुआ कार्बन है वो ना रहे, वो पूरी तरह क्लीन हो जाए। क्योंकि इलेक्ट्रिक में ऐसा होता ही है, कंडक्टर में अगर सही से उसको नहीं मिले, कंडक्टिविटी नहीं होगा तो करंट पास नहीं होगा। तो इस तरह से हम उसको पूरी तरह से हम लोग क्लीन कर लेते हैं अच्छी तरह से। अब देखिए दोस्तों, ये 5 रुपये का क्लिप, सिर्फ 5 रुपये, ये किस तरह से आपके इन्वर्टर का काम करना शुरू कर देगा। बस इसी क्लिप का ही यहाँ पर प्रॉब्लम है। आइए इसको देखते हैं। सबसे पहले हम बैटरी के वायर को अच्छी तरह से क्लीन कर लेते हैं।
और इस क्लिप में हम इसको फंसाते हैं। ये क्लिप कुछ नहीं और ये आराम से प्लास से टाइट हो जाता है। इसको दोनों ही तरफ से अच्छी तरह से टाइट कर दे ताकि इसमें स्पार्क होने की कोई संभावना ना रहे और कार्बन ना जम पाए। तो हम इसको इस तरह से टाइट कर लेते हैं। ये देखिए ये पूरी तरह से अब टाइट हो गया है। अब हम क्या करते हैं, यहाँ पर वैसलीन को लेते हैं जैसा मैंने पहले कहा, और वैसलीन को ले करके इस बोल्ट पे लगाते हैं। वैसलीन को इस बोल्ट पे लगाते हैं और कुछ पोर्शन यहाँ भी लगा देते हैं ताकि कार्बन पर वहाँ पर ना जम पाए। इससे पहले हम ज़रा से यहाँ भी साफ़ कर लेते हैं उसी एमरी पर से घुमा के, ताकि इसके अंदर में भी कुछ कार्बन ना रहे। ये हम उस पर अच्छी तरह कंसीडर कर ले कि वहाँ कुछ प्रॉब्लम ना रहे, और वहाँ पर हम इसको अच्छी तरह साफ़ कर लेते हैं अंदर के पोर्शन को भी। अब हम यहाँ वैसलीन का यूज करते हैं और इस बोल्ट में लगाते हैं, और बोल्ट को इस तरफ से नहीं, इस तरफ से हम डालते हैं क्योंकि इसका जो ये पोर्शन है ये इसको बोल्ट को रोक देगा। अब हम वायर को लेते हैं। वायर में जिस तरफ वायर लगा हुआ है वो पोर्शन सामने तरफ और ये पोर्शन बैक तरफ होना चाहिए। यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर ये पोर्शन बैक तरफ होना चाहिए ताकि ये पूरा इसमें सट जाए। और यहाँ हल्का स्पार्क भी होगा, आपको उसमें डरना नहीं है क्योंकि बैटरी अगर फुल चार्ज रहेगा तो स्पार्क जरूर करेगी वो, तो उससे आपको घबराना नहीं है। और उसके ऊपर अब ये वाशर देके इसको हम अच्छी तरह से टाइट कर देते हैं। इसको हम अच्छी तरह टाइट कर दें ताकि वो थोड़ा भी स्पार्क होने का चांस ना रहे। जितना अच्छा टाइट रहेगा उतना अच्छा करंट का फ्लो होगा बैटरी में। तो जितना अच्छा करंट का फ्लो होगा बैटरी की लाइफ भी सही रहेगी और आपका इन्वर्टर भी ठीक रहेगा। आप यहाँ पर स्पार्क होने का कोई चांस ना रखें। इसको अच्छी तरह से, अगर आपके पास स्पैनर नहीं है तो आप घर के प्लास से भी इसको टाइट कर सकते हैं। अब हम देखते हैं कि ये जो हम फिट किए हैं ये हमारा काम किया या नहीं किया। ये मैं डायरेक्ट डेमो आपको दिखा रहा हूँ ताकि ये ऐसा ना रहे कि आपको कुछ प्रॉब्लम हो। पहले हम पावर ऑफ करते हैं और जो इन्वर्टर का इनपुट है उस इनपुट को हम पावर में प्लग करते हैं, और जो इन्वर्टर का आउटपुट करंट था उसको हम अच्छी तरह से इन्वर्टर के पीछे प्लग इन कर देते हैं। यहाँ आपने देखा दोस्तों कि इन्वर्टर का कोई प्रॉब्लम नहीं था, ये प्रॉब्लम सिर्फ बैटरी में कनेक्ट वायर का था। अभी मैं आपको जस्ट एक डेमो के लिए दिखा देता हूँ कि वो काम कर रहा है या नहीं कर रहा है इन्वर्टर। अब ये देखिए, अब ये काम कर रहा है। अब यहाँ पर ये कुछ भी पहले आपने जैसे देखा था या ब्लिंक करता, अब यहाँ पर ये इस तरह से कोई भी ब्लिंक नहीं कर रहा है। अभी हम क्या करते हैं, इन्वर्टर को ऑफ कर देते हैं और आपको दिखाते हैं कि ये काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। देखिए अब यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं है जैसा कि आपने पहले देखा था। देखिए दोस्तों, यहाँ पर पहले का कंडीशन देखिए और अभी का कंडीशन। पहले क्या हो रहा था, इस तरह से ब्लिंक कर रहा था, लेकिन अभी देखिए ये कुछ भी नहीं हो रहा है, मतलब ये ठीक हो गया है। पहले क्या हो रहा था, वहाँ पर ब्लिंक कर रहा था, फॉल्ट दिखा रहा था। अब देखिए इसका कंडीशन सही हो गया है, और पहले ये प्रॉब्लमेटिक कर रहा था। ये देखिए अब देखिए ये काम कर रहा है, और पहले इस तरह से हो रहा था। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपका भी अगर इस तरह से कोई प्रॉब्लम हो तो वो सॉल्यूशन आप इस तरह से कर सकते हैं। इन्वर्टर का हर बार प्रॉब्लम नहीं होता, वैसे तो इन्वर्टर का बहुत कम ही प्रॉब्लम होता है, जो भी प्रॉब्लम होता है बैटरी का होता है। और सर्विस इंजीनियर आपको थोड़ा सा ठग देते हैं इस यहाँ पर ख़राब है बोल के, जो कि 5 रुपये के एक चीज़ से भी ठीक हो सकता है। तो अगर मेरा ये चैनल आपको, अगर मेरा ये वीडियो आपको पसंद लगा हो तो ज़रूर इसको लाइक और शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। थैंक्स।